अलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आई एम प्रोफेसर डोक्टर दम्यन्ति भड, आई एम राइटर एंड पोईटिस अल्सो, हुं कविश अम्मेलन मा पड़ मारी कविताओ प्रस्तुत करुछू, आजे हुं आपनी समक्ष, मारी किटली चूटेली कविताओ रजु करिश सो प्रथम, मारी कविताओ छे, कईक खूटेचे, कवितानों शिर्षब छे, कईक खूटेचे, तमाम सुक सुविधाओ अने सामगरी उपलब्द चे गीता, छता जीवन मा लागी छे, कि कईक खूटेचे, आलीर शान हवेलियू अने मेलों मा पण, गीता वाहरी कुद्रत, श शेर माटी कुटेचे, अठड़ोक दोलत कमावा, खूब दोडधाम करी, पची आराम्थी जिववा माटे, तंदुरस्ती खूटेचे, डिगरी आपती युनिवर्शिटियों खूब मडी, जीवन जीवता शिखवे, तेवी पाट शाडा कुटेचे, लाड लडाव्या अत गणा, उत्रना उचेर माँ, बुडापानी लाठी बने, माँ बापनी ए स्रमण खूटेचे, त्यार पचीनी मारी कविताचे, एनो सिर्षप छे, हूँ कोण चू, हूँ कोण चूनी शोधमा चू गीता, हूँ वर्तमान चू, भूत चू, के भविस्या चू, आदी चू, म अध्य चू, के अंत चू, हूँ कोण चू, हूँ कई जन्मोना चककर कापतो आत्मा चू, भटकतो मुसाफर चू, पंथ भुलेलो राही चू, के इस्वर्नी अनुकम्पा चू, हूँ कोण चू, हूँ मानव तानो वणमा ग्युवर्दान चू, हूँ पुर्व जन्मानो फोड छुशु, कि हूँ धर्तिनी दूड छु, हूँ कोण छु फ्रेंड्स त्यार पचिनी मारी कवितानु सिर्षकcend छे सवारनी उर्चा तन मनमा ताजगी भरिने आवी सवारनी उर्चा गिता धर्ति पर दूडवाला गी सवारनी इूरचा पंखियोनी पांखोमा भरै सवार्नी उर्चा, डाल डाल फुलोमा मैकी फर्की सवार्नी उर्चा, पतंग्यानी पांखोमा सर्की सवार्नी उर्चा, सरोवर्ना पाणीमा चमकी सवार्नी उर्चा, बाडकना गलोमा मर्की सवार्नी उर्चा, नाना मोटा सवमा सर्की सवार्नी उर्चा त्यार पछीनी कवितानू शिर्षक छे समी सांजे समी सांजना सपना खिल्याचे जाने उग्या मारे आंगण मोगरोने रात राणी समी सांज सोहामनी रेगीता चान्दनी शनगार सजीने बेठी छे ओडीने चुंदड़ी नवलखी तारलानी समी सांज सोहामनी रे समी सांजनी जालर वागेने गौधनने मडवा वाचरडा अधीरा थाय समी सांज सोहामनी रे समी सांजना अमबर ढड़्याने रंग केसरियो लहरायो रे समी सांज सोहामनी रे समी सांज सोहामनी रे त्यार बाद कवितानू शिर्षक छे तु चाल मुसाफर सत्यनी राह पर चाल गीता पगपग परमडसे मुसाफर काटाडो राह तने मुसाफर तेथी तुना डर मुसाफर अडग डगला भर मुसाफर जीवन ना दिवसो चार मुसाफर सतकर्मो तु वी चार मुसाफर पाची पानी ना कर मुसाफर आगे कदम धर मुसाफर मानव तानो मंत्र पण मुसाफर कोईना सुखदु पुच मुसाफर कोईना आसु लुच मुसाफर सत्यनी राह पर तु चाल मुसाफर त्यार बाद कवितानों शिर्षक छे ज्याजिया नजर मारी फरे त्या त्या निहाडू छू प्रभू छवी आपनी सुरजमा तेज बनी तपो छो शीतडता बनी चांदनी धर्ती पर उतारो छो नदीमा चंचडता बनी वही रहाचो सागर्ना मोजा बनी उचडी रहाचो व्रुक्षो अनेवेलियो बनी वीटडाई रहाचो पवन बनी डाढड़ जूली रहाचो फुलोनी सुगंधमा महकी रहाचो पतंगियानी पांखोमा उडी रहाचो वधारेशू केवू प्रभू आप रोम रोम मा व्यापी रहाचो मारा स्वास नी आवन जावनना जूले चौद बुवनना नात तमे जूली रहाचो ज्या ज्या नजर मारी फरे त्या त्या निहाडू छू प्रभू छबी आपनी नेक्स्ट कविता छे कवितानू सिर्षाप छे चाह एक फूल की चाह नहीं मुझे देवाले में पुझा अर्चना में सोहाऊं गीता चाह यही है सिर्फ कोई वीर की समाधे में खुश्बू बन जाऊं चाह नहीं में कोई बाला के केशो में गुथा जाऊं चाह मेरी है मैं सिर्फ किसी के जीवन में काम आऊं चाह नहीं में बड़ी लंबी जिन्दगी पाऊू। चाह यही है कि पल दो पल की जिन्दगी में कोई एसा कमाल कर जाऊू। कि हर दिल में में अमर हो जाऊू। चाह नहीं मुझे देवाले में पुझा अर्चना में सोहाऊू। चाह यही है सिर्फ कोई वीर की समाधी में ख खुश्बु बन जाओं। पुश्बु बन जाओं। उकडता रवाईयामा समंदर ना जड सोसाई छे ज्यारे उश्माना उकडता रवाईयामा त्यारे आकास्मावादडू मंडराय छे अशाडी ने वर्से छे मेग गनगोर वैसाखी वाईरा वाया। त्यार पच्छी नी कविता छे मित्रो हमनाज आठमी मार्च वुमन्स डे गयो तो ए वुमन्स डे पर लखायेली कविता छे एहूं आचो छुँ। अनि कविता नों सिर्शक छे कि मैं औरत हूं। दिलाया जाता है कि तुम लड़की हो, तुमसे ये नहीं हो पाएगा। क्यों मुझे मेरे सपने पूरे करने से पहले ही मेरे हाथ पिले कर देने की छल्दी होती है। क्यों मैं भाईया की तरह अपनी मन मानी नहीं कर सकती। क्यों मुझे समाज अलग द्रश्टे से तोलते बोलते हैं, क्यों समाज के नियम मेरे लिए अलग होते हैं, क्या इसी लिए कि मैं अवरत हूँ? त्यार पछी नी कवेता छे एनू शिर्षक छे दिल्ली सुन्दर्ता, दिल्ली सुन्दर्ता एटले बहार्थी सजावट नई, गीता रदैनी निर्मडता नी साथे विशाडता, उर्नी एवी साकडी शेरी गली नई, जे मा पोताना सिवै अन्यनुहीत प्रवेशीज नाशके मात्र तन सुन्दर नई, मन पण सुन्दर होई, विच्चारूमा बिजानू पण सुख समाविश्ट होई, दिल्ली सुन्दर्ता ना प्रकाश है ठोड, कई केटलाई ना जीवन दिप प्रकाशित थता होई, ते छे दिल्ली सुन्दर्ता त्यार पच्छीनू काव्या छे एनू शिर्षक छे मन्जील इतनी भी दूर नहीं मन्जील इतनी भी दूर नहीं है गीता जितनी हम सोच रहे हैं जिन्दगी इतनी भी मुश्किल नहीं है जितनी हम मान रहे हैं कार्य कोई भी हो अश्रक्य नहीं है जीतना हमें लगता है चलने लगो रास्ता अपने आप मिल जाएगा जजबात ऐसे रखो कि पत्थर भी मोम बनने मजबूर हो जाए मन्जिल इतनी भी दूर नहीं अंतिम कविता छे एनों सिर्षक छे फूलों गुलाब चमेली चाहे चमपा हो फूलों का मतलब है मुस्काना फूल हमेशा महकता है चाहे देवा लए हो या मदिरा लए फूल हमेशा महकता है फूल का कर्मा है किसी और के लिए जीना है दूप हो या जाड़ा फूल हमेशा महकता है फूल का मतलब है खिल जाना बेवजही मुस्काना हर दम अपने अस्तित्व का उत्सव मनाना है गीता कभी किसी से नाराज नहीं होते चाहे कोई क्यों न उसे मसल दे वो और भी महक चाते है क्या इंसान कोई सीख लेगा कि फूल हमेशा महकता है अस्तु धन्यवाद अस्तु धन्यवाद